गुड आफ्टरनून चिल्ड्रन, वी आर डूइंग चैप्टर टू ऑफ सिविक्स, रोल ऑफ द गवर्नमेंट इन हेल्थ। वी हैव लर्नड अबाउट द पब्लिक हेल्थ सर्विसेज एंड वी हैव नो व्हाट इज हेल्थ। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज। एज द नेम सजेस्ट, प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज आर नॉट फंडेड बाय द गवर्नमेंट। They are run by private individuals or companies. What is the meaning of that? Whatever the funds are required for making the hospitals, for employing the doctors, all money is given by the private people. Government does not give any money to these private hospitals. Okay. Now, what kind of facilities are given in this kind of private hospitals? Private hospitals give many kind of facilities, like they provide specialized testing services. They have all kind of testings, like ultrasound, x-rays, endoscopy, CT scan, etc. And they employ highly qualified and experienced doctors who perform complex and critical operations. That means that the doctors are very qualified and very experienced, and they can perform any kind of critical operations. Okay, critical operation means major operation, difficult operations, etc. Now, basically, these kind of hospitals are found in cities. Why in cities? Because here they have more opportunity to make a big profit. Why profit is needed? Because private hospitals are not funded by the government. All the money is taken up by the all the money which is required to give salaries to the doctor, to make a big infrastructure, is taken up by the individuals or companies. So they have to make profit in case of run their private hospitals properly. Okay. And in some hospitals, they have their own medicine outlets. In some hospitals, medicine outlets mean they have their own centers to sell their medicines. Suppose you go to a doctor, he give you some medicines, prescribe you some medicines, and then you go to a medicine shop where you have to buy the medicine. But in some hospitals, you have seen that in the same premises you have medicine shops also. Okay. Now, another important aspect of the private hospital is that the treatment here is very fast. You don't have to wait long queues like the government hospitals. And most of the modern facilities are there. You will not be let down that ki hamare yahan ye facilities nahi hai, so you cannot do this test. Most of the modern facilities, modern testing system is all there in private hospitals. So basically, what do we see? कि प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटीज गवर्नमेंट द्वारा रन नहीं करे जाते हैं, दे आर रन बाय द प्राइवेट। एंड द स्पेशलिटीज, व्हाट फैसिलिटीज आर देयर? स्पेशलाइज टेस्टिंग होता है, जैसे ऑल काइंड ऑफ अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, सीटी स्कैन, एंडोस्कोपी यहाँ पे होती है, और उनके डॉक्टर्स बहुत क्वालिफाइड एक्सपीरियंस होते हैं। क्वालिफाइड एक्सपीरियंस तो खैर तुम्हारे प्राइवेट पब्लिक हेल्थ सर्विसेज में भी होते हैं। एंड दे परफॉर्म कॉम्प्लेक्स एंड क्रिटिकल ऑपरेशन। ये लोग हर तरह के ऑपरेशन यहाँ पे करते हैं। जैसे कि तुमने हाकिम शेख के केस में देखा था कि उनको फर्स्ट हॉस्पिटल में एडमिट करने से मना कर देते हैं बिकॉज दे टोल्ड दैट दे हैव नो बेड। एंड दूसरे हॉस्पिटल में क्या कह के मना कर देते हैं? दैट दे हैव नो स्पेशलाइज सर्विस, ऐसा ट्रीटमेंट करने का हमारे पास सुविधा नहीं है। अंडरस्टूड? एंड इन दिस ये हॉस्पिटल्स ज़्यादातर शहरों में होते हैं जहाँ वो अच्छा प्रॉफिट कमा सकें। प्रॉफिट कमाना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि उनको कोई फंड नहीं मिलता है गवर्नमेंट से, और उनको सारा खर्च अपना खुद से निकालना होता है। दैट इज़ वाई दीज प्राइवेट हॉस्पिटल आर बेस्ड ऑन प्रॉफिट अर्निंग सिस्टम। उनका प्रॉफिट कमाना ज़रूरी है उनको अपना सारा खर्चा निकालने के लिए।
कोई कोई हॉस्पिटल में क्या देखते हैं हम, उनके खुद के मेडिसिन आउटलेट्स होते हैं, मतलब हॉस्पिटल के अंदर ही छोटी सी या एक स्पेस होता है जहाँ पे वो मेडिसिन बेचते हैं, तो तुम दवा की पर्ची लिखी गई प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग वहाँ दवा मिल जाती है तुरंत, एंड द ट्रीटमेंट इज़ वेरी फास्ट, तुम्हें कोई वेट नहीं करना पड़ेगा, और सारे मॉडर्न फैसिलिटीज इक्विप्ड रहता है, सो यू डोंट हैव टू वेट एंड डोंट हैव टू मूव हियर एंड देयर फॉर योर ट्रीटमेंट. ओके, एज आई टोल्ड यू दैट मोस्ट ऑफ दिस प्राइवेट हॉस्पिटल्स आर इन द सिटीज. वाई इन द सिटीज? बिकॉज सिटीज गिव देम अ मोर अपॉर्चुनिटी टू द डॉक्टर्स इन वॉट टर्म, इन टर्म्स ऑफ अर्निंग्स एंड फैसिलिटीज. सो मोस्ट ऑफ देम सेटअप द क्लिनिक्स इन द सिटीज. सो वी सी दैट प्राइवेट हेल्थ सर्विसेज हैव सम इम्पॉर्टेंट फीचर्स. अच्छा, तो सिटीज में ज़्यादातर लोग डॉक्टरी करना पसंद करते हैं बिकॉज उनको ज़्यादा फैसिलिटीज मिलती है और उनके वहाँ पैसे कमाने की ज़्यादा संभावना होती है, इसीलिए ज़्यादातर बड़े बड़े डॉक्टर्स बड़े शहरों में क्लिनिक्स खोलते हैं. अब हम देखेंगे व्हाट आर द सम इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ द हेल्थ सर्विसेज. जो अभी हमने ऊपर पढ़ा तो उसी को हम देखते हैं. क्वालिफाइड डॉक्टर्स, स्पेशलाइज टेस्टिंग मेनली सिचुएटेड इन सिटीज, मेडिसिन आउटलेट्स, फास्ट ट्रीटमेंट, मॉडर्न फैसिलिटीज एंड गुड इंफ्रास्ट्रक्चर. तो हम क्या देखते हैं कि प्राइवेट हेल्थ सर्विसेज में क्वालिफाइड डॉक्टर्स होते हैं, स्पेशलाइज टेस्टिंग होती है, और ये ज़्यादातर कहाँ रहते हैं, सिचुएटेड रहते हैं सिटीज़ में, और इनका अपना खुद का मेडिसिन आउटलेट्स होता है, ट्रीटमेंट यहाँ फास्ट है, फैसिलिटीज सारी मॉडर्न उपलब्ध है, और यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है. मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब जो नेसेसरी चीज़ होता है किसी भी चीज़ को शुरू करने के लिए. फॉर एग्जाम्पल, एक स्कूल को स्टार्ट करने के लिए, स्कूल चलाने के लिए क्या ज़रूरत है? स्कूल बिल्डिंग. टू स्टार्ट अ स्कूल, अ गुड स्कूल बिल्डिंग इज रिक्वायर्ड. सिमिलरली टू स्टार्ट अ हेल्थ सर्विसेज, अ गुड बिल्डिंग हॉस्पिटल इज रिक्वायर्ड. अंडरस्टूड? सो वॉट वी सी दैट प्राइवेट और पब्लिक हेल्थ सर्विसेज बोथ आर रिलेटेड टू आवर हेल्थ. सो वी सी दैट देर आर सम प्रॉब्लम इन पब्लिक हेल्थ सर्विसेज एंड देर आर सम प्रॉब्लम इन प्राइवेट हेल्थ सर्विसेज. पब्लिक हेल्थ सर्विसेज आर चीप बट देयर ट्रीटमेंट टेक्स मच टाइम एंड पीपल हैव टू वेट फॉर अ लॉन्ग टाइम. एंड इन प्राइवेट हॉस्पिटल्स ऑल द मॉडर्न फैसिलिटीज आर देयर एंड बट द चार्जेस आर हाई. सो द गवर्नमेंट शुड टेक अ वे आउट, अ कम्बिनेशन ऑफ बोथ, जहाँ पे ऐसा कुछ बीच का रास्ता निकालना होगा चाहिए, जैसे कि ट्रीटमेंट भी मिले, वो ज़्यादा महंगी भी ना हो, और सारे जो मॉडर्न फैसिलिटीज हो, गुड इंफ्रास्ट्रक्चर सब हमें मिले. तो वी होप दैट इन फ्यूचर we will gain this kind of situation in India. Nowadays, as we are fighting with a health problem right now, as we are fighting with COVID-19, hopefully we will pay more attention towards our health. आज जो सिचुएशन हमारे देश में चल रही है, पूरे विश्व में चल रही है, इसको देखते हुए हमें लगता है कि आने वाले भविष्य में हम लोग हेल्थ के प्रति ज़्यादा जागरूक होंगे, और जो हमारी पब्लिक एंड प्राइवेट हेल्थ सर्विसेज है दोनों मिलके एक साथ काम करेंगी और हम एक अच्छा रिजल्ट्स लाएंगे, जहाँ पे हम एक हेल्दी इंडिया की कामना करेंगे. वी होप फॉर अ हेल्दी इंडिया व्हेन वी कंबाइन टुगेदर द पब्लिक हेल्थ सर्विसेज एंड प्राइवेट हेल्थ सर्विसेज बोथ. सो दैट्स इट इन दिस पोर्शन, पार्ट 5. वी विल कंटिन्यू दिस ऑन मंडे. सी यू in the class.